Laga le APEX body nang kargi le keri nang yampo tere immerse home nityanan rai kong nang yampo ngata Ladakh se torsa gunes kola ma gaspa choste dering ngata meeting song jui ka izu sang ma tugi sunok dang ngata is kola thesom mang poji gopin kawas ten te tene keri nang APEX body chos ne Ladakh ban chose se ngata te pia ngata majbur song te te pia song chia zena Emos home ngata Ladakh sa skoche sa skola na UT administration ne chokne na ngata district administration ne chokne ya khong party sources ne ya khong ra office ne ngata chang lon malep te ona nyampo nyampo khong iru yong se tene Ladakh se ngata tanzim so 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 nang nyampo khong spera tang duk zera chik te be nang aje KDA nang aje APEX body nang aje thasum mangpo songle te song pa ngaje tap so se tene ibo chi cho rosera zer pa ngaje chokte tene appeal cho spin ki khong e su tanzim so so nang spera tang adna tebun ngata acha magos chis pera ta nang APEX body nang kedi ngata numanda ka otene home minister khongra chokde nangwa tangska ne tene ngata tebun nang pos pera tang se thakse tangska ni lok te phe ngata bancho gos diring in nang tene ngata dang home minister khongra ina intervin jasle san la khong ka chokde nga telephone leble telephone left tel thing ne tene khong te na mulak ki daksai emos home nang ne pokhong ko ajalta tang mulak tene kedi nang APEX body niska thore ka ni bot te nges pera tangchen te tewe na te mangcha tene ma jokspa ladak se ngata I kami committee jik chos te ka ngata I home ministry chone te committee wo ko we chuks te tene ma jokspa dilli bodin molte home minister khong rang ata category kali ngata molak le te nang jin jik dilin tene ngaje khong na pos pera tangche se agree chos na ngaje pera pera tangche se met pinjo song pasang dilin te we na jipsal chos te tene ngata torsa dijang ngaje thugyu sinok kediye nang APEX body ngata dragon hotel la ngata meeting song tel tingne ngata Ladakh se tonsa gun selche se na changme sang ang tang po tene Ladakh la nam sapa ngata full statehood mitang te te sukpa ngaje dikches man je kan tebe kang ngata nas duk se nokle te nang nyampu nyampu tene kazuk ngata 370 nang 35 se metkan song tel tingne ngata thesum mang po yot sunsko be thogale te sunsko ngata sunsko po tene ngata Sixth schedule le tahat dindo ya constitution le yang pravdan ji tahat yang khak sigi nangjin ngata thop nang te o thop bose ngata sangme ka in pinle tene yang nis te o pin ngata tere chikta tene ngata parliament ko nas nis sha go so constitution nis sha go so zer kanbo te o dire yang skan gaji chokne ko dun la board pinle tene jipa o tene ngata recruitment bole ngata ngata silka ne choktong na chung un dilin sukpa chepi de ngata skaf mathop che se jaste ma skala shenmen ayo tenokle te phia te tebe ka nyagal bo ngata tikta domicile law nang residence certificate mekan choche da dilin te ngal langa je jun duksen le home minister nang sama jun duksen le is ko la samnyan gyoswa ngeje dangai ka spell te tene ngata kazuk पुलिस नंग पैरामिलिट्री फोर्सेस नंग मगमी ना दक्षा रिक्रूटमेंट छेन योत ते वेला का रेजिडेंट सर्टिफिकेट लखो नंगवा तांग से टेनल दाने का या परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट एल दाने का ये रिक्रूटमेंट वो समियन जोखपा चो हो जेते गजे शेत तांग से ले ते वा खो समियन जोखपा गजे चोचे थाप चिन मोलते गता थोबले कमिटी होते न मा जोखपा सुगिन मोलते खो ते का गता थक्षा तांग से ले ते नंग यंपु यंपु मा जोखपा तेने दिल्लीया तेने गतांग ई स्पेरा स्पेरा गतांग केला ते सोचा सेलचे से पिया ते चोचे से फे खो दिन कमिटमेंट जस ले तेने तेना माने दक्षा जुचे मेरा तेने ई ना तीन खो उर्दी ना को इस तरह आज रोलिंग पार्टी एक पहला पहला हिंदी में सवाल होता है ज्ञान ज्ञान जिस तरीके से तुसन साहब ने आपको ब्रीफ किया अपने लैंग्वेज में जो है क्योंकि गलतफहमी अब गलतफहमी तो नहीं है लेकिन जानबूझकर जो है जो मसला पैदा किया था पहले हमारे उस वक्त की बात है करगिल में ये पैदा हो गया करगिल डेमोक्रेटिक एलायंस जो है वो तमाम रिलीजियस तंजीम मैं यहाँ मजहबी इदारा जात हैं आपके सियासी तंजीमें हैं आपके यूथ हैं आपके तमाम जितने भी मतलब वहाँ बॉडीज़ है उन सब का जो है एक अम्ब्रेला के अंदर सब जो है उसके अंदर और ये जो करगिल KDA है वो सब रिप्रेजेंटेशन जो है उस KDA के अंदर है तमाम रिप्रेजेंटेटिव उसके अंदर है तो उसके बजाय उस वक्त भी जब होम मिनिस्ट्री ने हमें बुलाया बुलाने का था उस वक्त भी इस किस्म की जो है यहाँ पे कुछ यानी वेस्ट इंटरेस्ट ने जो है ये मसला पैदा किया था इंडिविजुअल इसको अलग अलग तंजीमों को जो है दवानामा दे दिया था फिर वहाँ पे हमारे जितने भी तंजीमें हैं चाहे मजहबी तंजीमें हैं चाहे सियासी तंजीमें उन्होंने यही कहा था कि हम लोगों ने अपना रिप्रेजेंटेटिव जो है करगिल KDA के अंदर भेजा है तो आप उनसे अप्रोच कर लीजिए
तो उसके बाद जो है फिर हमें यहाँ पे न्योता आया, दावतनामा आया करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस को हु मिनिस्ट्री ने, उसी तरीके से यहाँ पे भी मसला पैदा किया था कि वेस्ट इंटरेस्ट के यह मुझे लगा अभी जब मीटिंग हमने किया मिनिस्ट्री का कोई कसूर नहीं रख देख रहा है, यहाँ पे पता नहीं किसकी कहाँ से आया है, किस तरीके के जो है ये कुछ लोगों ने जो है ये मसला पैदा किया था, जिसकी वजह से जो है यहाँ पे अभी एपेक्स बॉडी है उसके अंदर तमाम मजहबी तंजीमों का नुमाइंदा है, आपके सियासी नुमाइंदों का नुमाइंदा है, यूथ है, आपके पंचायत है यानी वुमेन के नुमाइंदा है, सबका मतलब एक बॉडी बना है, अम्ब्रेला के अंदर सब लोग हैं, तो ये तमाम पूरे खत्ते लद्दाख को रिप्रेजेंट करता है, तो इसमें भी प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश किया, इनको यहाँ दावतनामा नहीं दिया, केडीए को दावतनामा दिए बल्कि इंडिविजुअल इसको जो है और अलग अलग तंजीमों को इन्होंने दावतनामा यहाँ पे भेजा, तो इसके रिएक्शन में जो है यहाँ पे एपेक्स बॉडी ने भी मीटिंग बुला के हड़ताल की कॉल दी और उसी के साथ हम लोगों ने इमरजेंसी तौर पर करगिल में भी केडीए का मीटिंग बुला के इमरजेंसी कॉल दे दिया और आज पूरा करगिल भी बंद है, आज पूरा लेह भी बंद है, लोगों ने हमें साथ दे दिया, हम उनके मशहूर हैं, ले के आवाम की हम मशहूर हैं, करीब के आवाम की हम मशहूर हैं और आप इसी तरह साथ देते जाएंगे, हम आपके मसाइल उबारते जाएंगे। अभी जहां तक आपका हमारे जो है आज की मीटिंग का ताल्लुक़ है, बहुत ही अच्छे माहौल में मीटिंग हुई, मंत्री जी ने सबका सुना, हमने अपनी बात रखी, क्योंकि हमारा जो है आप के डी ए और यहाँ पे एपेक्स बॉडी है वो मतलब मुद्दा जो था हमारा स्टेट हुड का फुले स्टेट हुड का, उसमें हम लोग एक हो गए हैं, यकजा हो गए हैं और उसमें और उसके अलावा जैसे यहाँ पे सुजन साहब ने बोला तीन पॉइंट पे जो है हम एग्रीमेंट हमारी हुआ है, ये स्टेट हुड को लेके स्टेट हुड हो गया तो चार हो गया, एक तो आपका रिक्रूटमेंट अभी हो नहीं रहा है, दो साल से बंद है, उसको जल्दी रिक्रूटमेंट करने के, बच्चों का जो मुस्तकबिल का मसला है, कोई ओवर एज हो रहा है, मतलब बहुत सारे समस्या है, तो अभी वो उसमें रिक्रूटमेंट की बात है, फिर आपके कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड जॉब रिजर्वेशन और आपके लैंड का है और आपके एमपी जो है सेपरेट करने की बात है, ये बात आपके सामने रखा है और मंत्री जी ने कहा है, एश्योरेंस दे दिया है कि इन सब पे जो है आगे जाके बात होगी, तो हमने यही कहा है कि इनको अगर यहाँ पे ले में अगर यहाँ आप खत लद्दाख में मीटिंग करना चाहते हैं तो मैंने रिक्वेस्ट किया कि अगला मीटिंग जो है करगिल में होना चाहिए, तो हम लोग आपस में बैठ के जो भी मसाइल होगा, जो भी हमारे मामलात होंगे ले करगिल से मुतल्लिक जो है आपस में बैठ के मशवरा करके जो है हम आगे ले के जाएँगे, मुझे पूरी उम्मीद है कि ले के आवाम करील के आवाम जो है हमें साथ देता आया है, आगे भी साथ देता रहेगा। मिलने के बाद में से किसी का कोई क्वेश्चन है? मिलने के बाद जो हड़ताल है वो कंटिन्यू रहेगा शाम तक के लिए? ये अभी हमने मंत्री जी को भी कहा है, ये हड़ताल इवनिंग तक हमारी कंटिन्यू रहेगी ले और करगिल दोनों जगह पे, और इसके बाद जो इन्होंने हमें आश्वासन दिया है दो चीज़ों का, एक है कमेटी फ्रेम करने का, बहुत जल्दी इन्होंने कहा कि हम कमेटी फ्रेम करेंगे, तो हम उम्मीद रखते हैं कि अपने वादे को, इससे पहले भी हमें वादा दिया गया है कि एक महीने के अंदर दो महीने के अंदर कमेटी फ्रेम करेंगे, लेकिन वो एक महीना और दो महीने नहीं आया है, लेकिन इन्होंने कहा मैं आपको सीरियसली कह रहा हूँ, मैं किसान का बेटा हूँ, मैं जो कुछ मेरे दिल में है वो मेरे बाहर है, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ मैं आपकी कमेटी को जल्दी गठन करूंगा, कंस्टिट्यूट करूंगा और आपका मीटिंग बुला लूंगा। दूसरी चीज़ जो इन्होंने हमें आश्वासन दिया है वो है रिक्रूटमेंट को लेकर, इन दोनों चीज़ों के हमें आश्वासन दिया है कि रिक्रूटमेंट में भी बहुत जल्दी पॉलिसी बनाकर हमारे यूथ्स की रिक्रूटमेंट होगी। बाकी चारों जो हमारे मेन इश्यूज़ हैं, चाहे स्टेट हुड हो, चाहे सेपरेट आपकी पार्लियामेंट्री सीट हो, चाहे कंस्टिट्यूशनल सेफगार्ड हो, चाहे रिक्रूटमेंट हो, इन सारी चीज़ों पर जब आपका ये कमेटी ज्वाइंट कमेटी कंस्टिट्यूट होगी तो वहाँ पे इन इश्यूज़ पे डिलिब्रेशंस भी होगा और थॉरली डिस्कशंस भी होगा और इसके बाद जो रिजल्ट आता है वो हम आपको बता देंगे। सर सर आज का जो बंद है सर, क्या एक प्रेशर बिल्ड करने के लिए सर, जो वो काम कर गया सर? आप खुद जानते हैं अगर आज का ये बंद नहीं होता, बायकॉट की कॉल नहीं होती एपेक्स बॉडी और केडीए की तरफ से, नहीं एपेक्स बॉडी को बुला लेते और नहीं ये केडीए को बुला लेते, उसी का जो रिजल्ट है कि इमिजिएटली आपके अमित शाह जी ने पर्सनली एपेक्स बॉडी के चेयरमैन थुपस्तान साहब को फोन करके इनको कहा कि हमारा कोई ऐसा नहीं था, इंटेंशन नहीं था कि आपके एपेक्स बॉडी और केडीए के बॉडी को हम इग्नोर करेंगे, इसमें कहीं से कन्फ्यूजन हुआ है, मैं अभी एमओएस को फोन कर लेता हूँ, आपसे संपर्क करेगा और उन्होंने संपर्क किया, थुपस्तान साहब से भी संपर्क किया, हमसे भी संपर्क किया और इसी संपर्क के ही नतीजे में
आज की मीटिंग यहाँ पे हो गई है। ये अगर हम ये हड़ताल नहीं कर लेते, अगर आपका ये बंद नहीं होता और बायकॉट नहीं होती, तो ऐसा कोई मीटिंग नहीं होता और ना ही यहाँ आके एपेक्स बॉडी और केडीए से मिलता है। सर, एपेक्स और केडीए के कंसेंसस पे कहीं ना कहीं कुछ लोग अभी भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, खासकर बीजेपी की बात पे, जो कि आज भी मीटिंग में शिरकत नहीं कर रहे थे। इसको आप किस नज़र से, क्योंकि बीजेपी रूलिंग पार्टी में भी आता है। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, अमित शाह जी बीजेपी के कंट्री के होम मिनिस्टर भी हैं, बीजेपी के भी हैं। आपके नित्यानंद राय जी बीजेपी के भी हैं और होम एमओएस होम भी हैं। उनकी तरफ से आश्वासन है कि हम लद्दाखियों को जब भी बुला लेंगे तो लद्दाखियों की जो रिप्रेजेंटेशंस होगी वो एपेक्स बॉडी और केडीए करेगी। तो इसके बाद अगर किसी इक्के दुक्के को कोई वहाँ पे इश्यूज होता है और वो आता है नहीं आता है, वो ज़्यादा मैटर नहीं करेगा, क्योंकि आपके होम मिनिस्ट्री ने जिस चीज़ को रिकॉग्नाइज किया है वो एपेक्स बॉडी और केडीए, और केडीए और एपेक्स बॉडी में पूरी लद्दाख के सारे कम्युनिटीज़ की रिप्रेजेंटेशन। सर, सर टैक्सी यूनियन को लेकर LBO और केडीए की तरफ से किस तरह का रिएक्शन रहेगा, क्योंकि जिस तरह से कहीं ना कहीं जो एक बना है लद्दाख, उसमें खलल कहीं ना कहीं लगता है आ सकता है अगर आने वालों में इसके ऊपर गौर नहीं करें तो। नहीं, ये लोकल इशू है, ये एपेक्स बॉडी और केडीए से कोई रिलेटेड नहीं है। तो इसके बारे में भी हम पूरे खत्ते में जिस तरह का हमारा भाईचारा है और जिस नियत से हम लोगों ने दोनों खत्तों को साथ लाने के लिए हमने कोशिश की है, इसको भी हम सुलझा लेंगे आपस में।